नमस्ते दोस्तों मैं सोने डिविश्व के एपिसोड में आपका स्वागत करता हूँ आज हम अन्बॉक्स करने वाले है एक स्पेशल लेंस हूड येस आउट दोर फोटोग्राफिक के लिए सबसे बड़िया लेंस हूड आपको चाहिए होगा जिससे कि आपको ग्लेर कम से कम मिले तो आईए इसको सेट करेंगे हमारे कैमेरा के लेंस के उपर त्यार में रखिए मैंने 55 mm डायमिटर की लेंस के लिए लिया है अगर आपका लेंस डिफरेंट डायमिटर का है तो आपको अलग लेंस लेना पड़ेगा तो आईए शूरू करेंगे मोर डिटेल्स तो दोस्तो जैसे के आपने देखना हमने अन्बॉक्स की कर ली है अब इसके डायमिक्स के बारे में थोड़ी शी बात करेंगे जबी भी आप लेंस हूड लगाते हैं तो दो फाइदे है एक तो लेंस का जो ग्लेयर होता है अब यह देखिए सामने से अगर यहाँ पे सूर करते हैं और आपके फोटो में एक वाइट कलर का ग्लेयर हमेशा आता हो तो आपने लेंस हूड खरीदना चाहिए अभी लेंस हूड लेते समय एक बहुत ही इंपोर्टन पैरामिटर है इसका पैटन और दूसरा है इसका डायमिटर तो पैटन अलग-अलग है जिससे की आप इमेज में देख सकते हैं अलग-अलग पैटन के लेंस हूड आते हैं उसमें से ये सबसे कॉम्पक्ट और पोर्टेवल मुझे लगा क्योंकि ये 1.5 इंच के आसपास ही हूड है और जिससे की लेंस और बाकी कैमेरा कॉम्पक्ट हो जाता है और आपको जब ट्रावलिंग क समय ज्यादा बलकी नहीं होता है इसलिए मैंने ये लिया है और सबसे सहुलित वाली बात है कि ये आस्मान वाली साइड में अगर आप ट्रेने रखा है तो आपको ग्लेर सबसे कम होगा पर साइड से आपको ज्यादा तर लाइट मिल सकेगी तो ये बहुत ही बढ़िया हो जाता है क्योंकि मान लीजे अगर आप संसेट के टाइम फोटो खीच रहे हैं तो उपर से सूरज और नीचे से पानी का ग्लेर जो की रिफ्लेक्शन से आता है वो दोनों चीज़े यहाँ पे इलिमिनेट हो सकती है और आप अच्छे से सब्जेट के फोटो निकाल सकते हैं जान में रखिए यह जो थ्रेड है या आपके लेंस कवर पे या फिर आपने कोई भी अगर फिल्टर अगर लेंस को लगाया है तो उस पे लगेगा और यह जो रिंग है यह अगर आपका फाइनल रोटेशन ऐसे होता है और आपको ऐसे नहीं चाहिए तो आप यह रिंग उ बहुत बहुत शुक्रिया अगर इसके बारे में और जान करें चाहिए तो प्लीज हमें कमेंट सेक्षिन में लिखिए और प्रचेस लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दिये हुए है तो प्लीज फोटो निकालते रहिए कुछ भी डाउट हो तो प्लीज पूछिए देखने के प्लीज बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तो में विशुजित आप से भी विदालूंगा कि एई झाल दोस्तों में आप है जोस्तों में प्लीज बहुत आप दोस्तों में आप से घ्चिए झालूंगा